रेलवे एएलपी 2017 में पूछे गए प्रश्न करेंगे। हमारा प्रश्न ये है कि प्रथम 50 प्राकृत संख्याओं का औसत क्या होगा। ये हमें 4 ऑप्शन में से देखना है। अगर हम सभी 50 संख्याओं को जोड़ें तो काफी समय लग जाएगा। हमें क्या करना है, हमें सिर्फ ये करना है कि 50 में 1 जोड़ देना है और उसे 2 से भाग दे देना है। तो ये हो जाएगा 51/2। ये हमारा हो जाएगा 25.5, जो कि हमें ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। अगर ये ट्रिक आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले समय में रेलवे से संबंधित प्रश्न डाले जाएंगे। आप इससे बेनिफिटेड हो सकते हैं। थैंक यू।